रेलवे स्टेशन स्काउट गाइड सेवकों ने यात्रियों को पिलाते शीतल जल। उन्नाव। सामाजिक सेवा मानव का सबसे बड़ा कर्तव्य है, क्योंकि इससे समाज व देश के नागरिकों में समाज सेवा भावना जागृत होगी है। इसलिए हर एक को सामाजिक जागरूकता फैलाने हेतु बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना चाहिए। बतौर मुख्य अतिथि बीके शर्मा जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी स्काउट गाइड सेवकों को संबोधित करते हुए उन्नाव जंक्शन स्टेशन पर कहीं और बताया, प्यासे को पानी पिलाना सबसे बड़ी सेवा है। उन्नाव रेलवे स्टेशन पर ट्रेनों के रुकते ही उनमें सफर कर रहे यात्रियों की पानी की बोतलों को खिड़कियों पर जाकर स्काउट गाइड के छात्र भर रहे हैं और अपने हाथों से ठंडा पानी पिलाते हैं। स्काउट गाइड की यह सेवा भावना देखकर यात्रियों द्वारा उनकी तहे दिल से प्रशंसा की जा रही है। स्काउट गाइड अधिकारियों ने जानकारी दी। पानी शिविर 18 मई तक लगातार चलेगा। इस मौके पर अजीत निगम खंड शिक्षा अधिकारी सी सरोसी, आलोक कुमार मिश्रा, ज्योत्सना शुक्ला, रेलवे स्वास्थ्य निरीक्षक आशीष चौहान, जिला संगठन आयुक्त गाइड सोनू सिंह, भूपेंद्र सिंह, शिव शंकर अलोपी, शंकर मिश्र, प्रीति चौधरी, चंद्रशेखर आज तमाम लोग उपस्थित रहे। उन्नाव उल्टे राइट हैंड से ठीक है, जब सर आएंगे हमारे तो स्वागत में दोनों हाथ ऊपर। देखिए, एक निर्देश है तुम लोगों के लिए, जो पहले बैच को भी बता दिया गया था। इस ट्रैक को किसी भी हालत में हम क्रॉस नहीं करते कि उधर आ गई है तो हम दौड़ के जाएं पानी पिलाएं। ट्रैक को क्रॉस करना ही नहीं है। नंबर 2, बोगी के अंदर हमें नहीं जाना है। बाहर से पानी उनको दो और जब ट्रेन खड़ी हो जाए तब उसके नजदीक जाएंगे कि नीचे जल है क्या है, फिसल जाए, हादसे से बचेंगे। सेवा कार्य करते करते हम बिल्कुल सेवा कार्य करें। बोगी के अंदर जाना है, बोगी के अंदर नहीं जाना है, बाहर से ही खिड़की से या बाहर निकल के वो पानी लेंगे। तो नंबर 1 और नंबर 2, ट्रेन को क्रॉस नहीं करना है, दौड़ना नहीं है ट्रेन के साथ। जब ट्रेन रुक जाए और एक स्थान पर कई एक नहीं खड़ा है, जैसे ही ट्रेन आए एक बोगी के सामने एक पानी ऐसी आवश्यकता हो आपके पास। आप लोगों के बीच में मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और स्काउट गाइड के बच्चों से मतलब सबसे मैं यहाँ पोस्टिंग हुई है तब से मैं स्काउट गाइड के बच्चों से आपस में तालमेल बना रहता है। महाराज जी के द्वारा बच्चे समय समय पर स्टेशन पे आते हैं, हमारी भी जो प्रतियोगिताएं होती हैं इनमें भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं और हमने कई बार पुरस्कार भी बांटे हैं बच्चों को। और हमको बड़ा अच्छा लगता है कि कम से कम इतनी गर्मी में इतना अच्छा काम ये लोग कर रहे हैं। तो मैंने जो किया वो कोई बहुत बड़ा काम नहीं किया, मुझे मेरी स्वेच्छा से मुझे लगा कि नहीं मुझे भी इसमें योगदान देना है, क्योंकि ये तो बहुत बढ़िया काम है कि गर्मी के दिनों में जो यात्री यहाँ पे हैं उनको ठंडा पानी अगर मिल जाए तो क्या बात है। हो सकता है हमारी कैंटीन से खरीदने के लिए बहुत लोग नहीं जाते हैं, यहाँ पे अगर निःशुल्क आपको मिल रहा है तो बहुत बढ़िया है। और बच्चों को मैं यही कहूंगी कि आप लोग इसी तरीके से अपने इस कार्य में स्काउट गाइड में अपनी प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेते रहिए, इसका आपको भविष्य में बहुत ज्यादा एडवांटेज मिलेगा। और रेलवे में तो आए दिन इसकी स्काउट गाइड की भर्ती का निकलता ही है, उसमें ये जो यहाँ पे जो आप कार्य करेंगे या जो भी आपके स्टेट लेवल पे कार्य होते होंगे उसका आपको बहुत आगे चल के मिलेगा। मैं चाहती हूँ कि जितने बच्चे हैं आगे चल के कुछ न कुछ अपने पैरों पे खड़े जरूर हों, ताकि आज जहाँ हम खड़े हैं वहीं कल तुम लोग भी खड़े हो और अपनी तरफ से तुम लोग भी समाज के लिए या अपने लोगों के लिए कुछ कर सको। तो मेरे आप लोगों के साथ शुभकामनाएं हैं, आशीर्वचन मेरा यही है, मेरा आशीर्वाद है आप लोग ऐसे ही आगे तरक्की कीजिए और अच्छे कार्यों में लगे रहिए। जब मेरी जरूरत पड़े रेलवे में मैं यहीं पे हूँ, उपस्थित हूँ, आप मुझे बताइए। कोई भी समस्या आए, बस ट्रेनों का आवागमन देखे रहना बच्चों, क्योंकि ट्रेनों में कभी भी ट्रैक इधर से उधर पार मत करना, है ना। कोई ट्रेन अगर जा रही है या कोई दौड़ते हुए पानी लेने जा रहा है मत जाना, ठीक है। मैं यहाँ वेंडरों को भी यही हिदायत देती हूँ और आप लोगों को भी यही दे रही हूँ कि अपने आप को सेफ रखते हुए आपको ये कार्य करना। गगन सिंह तोमर, आप पानी पिलाते हैं डेली अभी शिविर के साथ, कैसा लगता है आपको? अच्छा लगता है।
और ये बताइए आपको प्रेरणा किससे मिलती है कि पानी पिलाना चाहिए? सर से। ये बताइए कि आप सिर्फ ट्रेन में ही पिलाते हैं या मम्मी घर में पानी मांगती तब भी पिलाते हैं इसी तरह? उनको भी देते हैं, मगर पापा मांगते सब भी देते हैं, मम्मी अच्छा अच्छा, आप इसका उद्देश्य बताएं और क्या? ये जो स्काउट गाइड संस्था है, ये समाज सेवा संस्था है। इसमें बच्चों को समाज से जो सेवा करते हैं, सेवा भाव उत्पन्न हो, इसलिए जब गर्मी शुरू हो जाती है तो हम लोग ये पियाव लगाते हैं। इसी तरह बहुत सेवा कार्य कराते हैं, लेकिन गर्मियों में हम लोग ये पियाव लगाते हैं सार्वजनिक स्थानों जी। पर, जैसे बस स्टेशन हो गया, रेलवे स्टेशन हो गया, पूजा घर के सामने हो गया, जहाँ भी पब्लिक हो वहाँ पे ऐसे बच्चे निःशुल्क पियाव लगाते हैं और अपनी सेवा प्रदान करते हैं, जिससे बच्चों के अंदर सेवा भाव उत्पन्न हो। बच्चों के अंदर सेवा भाव उत्पन्न करने का मेन उद्देश्य है। आपका शुभ नाम? सोनू सिंह, DOC लखनऊ, उन्नाव। थैंक यू जी। आप यहाँ पे यात्रियों को पानी पिलाते हैं, आपको कैसा लगता है? बहुत अच्छा लगता है जी। आपको सबसे ज्यादा प्रेरणा कौन देता है कि ऐसे कार्य करने चाहिए? हाँ, आपकी मैम का क्या नाम है? आपका क्या नाम बेटा? थैंक। जैसा कि हम सभी और आप सभी जानते हैं कि ये विश्व की सबसे बड़ी वर्दीधारी संस्था है जी। हमारा उद्देश्य होता है कि समाज में सेवा की भावना, किसी को कोई प्रॉब्लम है, जो भी समस्या, जहां तक हमारे में एक प्रतिज्ञा में होता है कि यथाशक्ति, जितनी हमारी यथाशक्ति है अपनी पूरी यथाशक्ति के साथ में जितनी हमारी क्षमता है हम उसके सहयोग कर सकते हैं, उसकी सहायता कर सकते हैं और समाज में शांति के हम लोग शांतिपूर्वक मैसेंजर ऑफ पीस कहलाते हैं जी। आपका शुभ नाम? वेद प्रकाश शुक्ला। थैंक यू। आज यहाँ उन्नाव जंक्शन रेलवे प्लेटफॉर्म पर आपके स्काउट गाइड के सारे वॉलंटियर यहाँ पर यात्रियों को पानी पिला रहे हैं। ये कार्य कितने दिनों से विगत किया जा रहा है और अभी इसके लिए आप की शुरुआत किस उद्देश्य को लेकर की गई है, इसके बारे में आप जानकारी दें। देखिए, ग्रीष्मकालीन शिविर है। हम लोग मई और जून के महीने में सेवा का, जब तपती हुई लू और धूप है उस समय जब जरूरत है तो पेयजल का कार्यक्रम, ये हमारा इस वर्ष 6 तारीख से 6 मई से चल रहा है। 18 मई तक ये कार्यक्रम ये चलेगा हमारा, और इसमें बच्चे शीतल जल और ये इसके साथ में ये सेवा कार्य दौड़ के करते हैं। प्यासे को पानी देना सबसे परोपकार का है, तो ये 18 मई तक चलेगा। सर, आपका शुभ नाम? मेरा नाम अलोकी शंकर मिश्र, जिला सचिव भारत स्काउट गाइड उन्नाव। थैंक यू सर। के महीने में ये बहुत ही पुनीत कार्य है जो आपके द्वारा इसकी कवायद की गई है। इसका जो मेन सिद्धांत है उसके लिए जो है आप क्या जानकारी देंगे? देखिए, मेन ये है कि स्काउट के माध्यम से, स्काउट गाइड के माध्यम से हम लोग बच्चों में सेवा भाव उत्पन्न करने के लिए ये सब आयोजन करते हैं, सार्वजनिक कार्यक्रम, जिससे उनके अंदर जो है सेवा भाव की भावना उत्पन्न हो, एक दूसरे की सेवा करें, मदद करें। सर, आपका शुभ नाम? आलोक कुमार मिश्रा। थैंक यू सर। सर, स्काउट गाइड के बच्चे यहाँ पर यात्रियों को पानी पिलाते हैं, आप इसके बारे में उनको किस तरीके से मोटिवेट करेंगे और कि प्रोत्साहित करेंगे? देखिए, ये बहुत ही पुनीत कार्य है, पुण्य का काम है। ये एक तरह से कहना चाहिए, चाहे ये बच्चे हों चाहे बड़े हों, जो इस कार्य में लगे हैं, तो ये जन्म तो क्या अगले जन्म में भी इसका जो है। दूसरा ये है कि हमारा अपना मानना तो ये है कि जो भी हमारी जिंदगी में कुछ हमारी भावना के विरुद्ध घटनाक्रम घटित होते हैं, उनको उनसे डिफेंस करने में इस तरह के ये पुण्य कार्य बहुत ही काम आते हैं। एक तो ये रहा धर्मार्थ वाला दृष्टिकोण। इसके अलावा दूसरा दृष्टिकोण भौतिक परिप्रेक्ष्य में ये है कि यूपी गवर्नमेंट ने एक शासनादेश जारी कर रखा है कि जो इस कार्य में बच्चे सहयोग देते हैं उनका कुछ टाइम पीरियड है कि 3 साल या 4 साल या 5 साल इस तरह का। जी सर। तो उनको सरकारी नौकरियों में भी वेटेज मार्क्स की व्यवस्था है। जी सर। सर, आपका शुभ नाम? BK शर्मा। सर, खंड मतलब सर पद आप? जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी। थैंक यू सर।